हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आपका स्वागत है माय टेक्निकल रूपेश में। आज हम लोग देखेंगे कैंट के आरओ का जो अलार्म रहता है वो कैसे रीसेट कर सकते हैं। कैंट के जो आरओ रहते हैं उसमें अलार्म का बहुत प्रॉब्लम आता है, कस्टमर भी परेशान हो जाते हैं। जो यूज़ करते हैं उनको पता है हर 4 महीने में, 6 महीने में, साल में अलार्म बजने लगता है। पानी का प्रेशर थोड़ा कम रहेगा तो भी अलार्म बजता है, ये पता है कस्टमर को। तो ये कैसे सॉल्व करेंगे ये आगे देखेंगे हम लोग। सब प्रकार के कैंट आरओ में ऐसे ही होता है। इसके लिए कैसे करते हैं ध्यान से देखिए। ये देखिए, अभी ये रेड लाइट ऑन हुआ है, इसमें पानी नहीं आ रहा है। अभी ये ऐसे रीसेट कर सकते हैं। ये जो यूवी चॉक है उसमें एक स्विच दिया रहता है, वो उंगली से दबा के रीसेट कर सकते हैं। उंगली से 10 सेकेंड से 30 सेकेंड दबा के रखेंगे तो बीप का आवाज़ आएगा, लॉन्ग बीप आएगा तो उंगली छोड़ देना। बाद में मेन स्विच जो रहता है, सॉकेट के बाजू में स्विच रहता है, वो ऑफ़ करके वापस कुछ सेकंड में उसको ऑन कर देना, तभी ये रेड लाइट आके ग्रीन हो जाएगा, फिर अपना आरओ चालू हो जाएगा। ये देखिए, ऐसे रीसेट कर सकते हैं। इसको कुछ सेकंड दबा के लॉन्ग प्रेस करके लॉन्ग साउंड आएगा, टीट करके आएगा, बाद में छोड़ देना है और मेन स्विच जो है वो बंद करके वापस चालू कर देना है। अभी ऐसे रेड लाइट आएगा, इसका ग्रीन में हो जाएगा। ये रेड लाइट आया, ग्रीन हो गया। अभी ये मशीन जो है वाटर प्यूरीफायर वो चालू हो जाएगा। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसे वीडियो मैं बनाते रहूँगा। ये देखिए, ये मैंने पाइप अलग से निकाल के उसमें जो पानी का प्रेशर आ रहा है या नहीं वो चेक कर रहा हूँ। रेड और ग्रीन लाइट दोनों जल रहे हैं। देखिए, रेड ग्रीन दोनों जल रहे हैं, इसका मतलब आरओ अच्छे से ऑन हो गया है। ये ग्रीन लाइट है, ये रेड हो जाएगी तो वाटर प्यूरीफायर बंद हो जाता है, मतलब इसमें कुछ प्रॉब्लम रहता है। जैसे कि ये यूवी लाइट निकाल के रखा है, ये अभी निकाला है, इसको थोड़ा साफ कर लेंगे टर्मिनल्स। यूवी लाइट अंदर थोड़ा ख़राब हुआ था, उसको भी निकाल के साफ कर लेंगे। ये बाहर निकाल लिया है, इसको थोड़ा कपड़े से क्लीन करके वापस अंदर डालेंगे। और कुछ मॉइस्चर आने के कारण ये हुआ होगा, थोड़ा वाइटनेस जैसा आया है उसके ऊपर। देखिए, आधा अच्छा है, आधा कुछ आया है मॉइस्चर जैसा, वो सूख गया है, इसके लिए ऐसा दिख रहा है। देखिए, अभी ये आरओ ऑन कर लिया है, ये अभी अच्छे से ऑन हुआ है। थैंक यू।